तो हेलो दोस्तों, हम यहाँ पर ये वाल मिक्सर देखने के लिए आए। ये वाल मिक्सर बैक साइड से लीकेज है, तो आपको सबसे पहले टाकी का कॉक बंद करना है और फिर उसके बाद आपको ये वाल मिक्सर से खोल देना है। अभी मेरे पास का जो पाना है वो पाने से मैं खोल देने वाला हूँ और इसे निकालने के बाद आपको इसके अंदर तो टेपनोल टेप लगाकर वाइसर है। आपको टेपनोल टेप कभी देना नहीं है दोस्तों। टेपनोल टेप आपको सिर्फ वाइसर लगाना है, तो ये वाइसर से फिट हो जाता है। आप टेपनोल टेप देते हैं ओवर साइज़ हो जाता है और इस वजह से लीकेज मारता है। अब इसे अच्छी तरीके से कस लेना है। अब ये लीकेज नहीं मारेगा। वीडियो अच्छी दिखी तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो ये हो गया कंप्लीट।